सोनपुर जिले में निशा कारबार उपरे रोक लगाइबा पुलिस कड़ा पदक्षेप विभिन्न स्थान चढ़ाऊ कर कप सिरप जबत करुछि पुलिस। बरगढ़ जिला अंचल सोनपुर दे चालाण होता बेले 9000 बोतल कप सिरप जबत कर सफल होइछि जिला पुलिस, जार मूल्य 18 लाख हम एवं वर्षे मध्य मोट 12,000 बोतल कप सिरप जबत करा सारिछि, जार मूल्य 60 लाख टंका हेबो बोली कहिसंती एसपी नारायण नायक। ए मामला रे 12 जन को गिरफ करने सहित 5 गोटी 4 चकिया और 2 गोटी बाइक जबत करा जाय सारिछि। देखुं रामपुर पुलिस स्टेशन अंडर रे हमर पाखपाखि 9000 बटल्स कप सिरप जप्ती होची आउ दुईटा गाड़ी गोटे महिंद्रा मैक्स एवं गोटे होंडा कार जप्ती होची। तर जने जे ट्रांसपोर्टर ताको भी गिरफ करा जायछि। अन्य जो लोक माने एस्केप कर जायछन्ती सेमानकु भी धरिबार जोरसोर उद्यम चलीछि। आउ एतिर मुख्यतः विश्वास आपण देखुचंती जो 9000 बटल अछि यार सरकारी मूल्य मोर देन 18 लाख अछि। आउ जदि ताको बाजार मूल्य देखा जाए ताले ये पाखपाखि 40 लाख रु 40 रु 45 लाख ये मार्केट वैल्यू बहन करुच्ची। जदि 8 to 9 मंथ्स भितर देखा जिवो ताले हमर टोटल 8 केसेस रजिस्टर्ड होइछि आ पाखापाखि 12,000 बटल्स कप सिरप जप्ती होइछि, जहार मार्केट वैल्यू पाखापाखि 60 लाख। रविंद्र होता आम सहित जोड़ी सुवर्णपुर आमर प्रतिनिधि रविंद्र, निशाड़ी निशार एवं आउ गोटे बड़ माध्यम साची कप सिरप एवं कप सिरप चोरा चालान को नहीं विगत दिन मानक आम अनेक खबर प्रसारण कर खास कर पश्चिम ओडिशा बरगढ़ और आखपाख अंचल यार केमती चोरा चालान करा जाउछि से तथ्य भी सामना को आसला। एबे पुलिस सजाग होछि, पुलिस अंटा भिड़ी केते दूर सफलता पुलिस को मिलानी और आखपाख अंचल परिस्थिति कौन प्रकृत ग्राउंड रे? सुनंदन निश्चित भाव में जो युवपीढ़ी रही निशा कप सिरप व्यवहार कर सुजोग नहीं जो माफिया मैंने रही विपुल परिमाण में कप सिरप आनिक अंचल बिक्री बेआईन भाव में, जहां नहीं सोनपुर पुलिस तो निश्चित भाव में निशा कारबार को रोक लगाई अंटा भिड़ी विभिन्न समय गंजाई चोरा चालान धरुवा नजर आसी। किंतु कप सिरप कथा जो कहवा गत काली जिते 9000 बोतल कप सिरप जबत कर जोटा कि बरगढ़ सोनपुर देग्रे जाउथला एवं पूर्व ओडिशा भी आसी जहाँ सूचना देछि। तेबे मोटामोटी भाव में 8-9 मास कथा देखा 8 गोटी कप सिरप केस पंजीकृत कर सारी सोनपुर पुलिस एवं यही मामला पाखापाखि 12,000 बोतल कप सिरप जबत कर जार मूल्य पाखापाखि 60 लाख हम। यही मामला 12 जन को गिरफ कर सारी 5 गोटी 4 चकिया गाड़ी 2 गोटी बाइक जबत कर मोटामोटी भाव में कड़ा चेतावनी भी देछि पुलिस जे कप सिरप कारबार जो मैंने करछंती सो माने सुधरी जांतु नले पुलिस ताकू निश्चित भाव में जेल हाजत को पठाइबो। एवं तथापि जदि देखिबा विभिन्न समय जहां एसपी सूचना दउतले संबलपुर रेड़ाखोल देवगढ़ संबलपुर बरगढ़ ये अंचल जो आसुची सोनपुर को विभिन्न समय गलाबाट जो कप सिरप कारबार करछंती पुलिस धरबारे सक्षम भी होछि। अनेक समय बीरमहाराजपुर विगत किछि दिन तले देखबा बीरमहाराजपुर निकट में विपुल परिमाण कप सिरप जबत होता किसी मास पूर्व उलुंडारे जबत होता जिते गत काली कथा कह पाखापाखि 9000 बोतल कप सिरप जबत कर 8-9 मास भितर पुलिस कप सिरप जबत निश्चित भाव में सफलता पाई किसी माफिया को अरेस्ट कर सारी। सुनंदन बहुत धन्यवाद। परिस्थिति पर नजर बनी रखता रविंद्र, परवर्ती समय अपडेट नबो आपन बहुत धन्यवाद। वर्तमान पाई जी चाहता है चलो कुछ ऐसा करेंगे, देश की शान है हम संगार रहेंगे, संगार रहेंगे। टीएससी गुरुकुल गोठपाटଣା भुवनेश्वर।